तो भैया जी मैं आया हूँ सेक्टर 57 नेक्सस सर्विस, और मैंने नोटिस किया कि यहाँ पे जो दो लोंडे हैं वो बहुत ही खुश नज़र आ रहे हैं, और देखते हैं उनकी खुशी का राज। ये दो लोंडे, हाँ जी आपकी खुशी का राज तो बताइए। तो ये है खुशी का राज। 1 2 3। ये गाड़ी है हमने परचेज की है यहाँ से आज। हमारे जजमान साहब, साहिबा सॉरी, यजमान नहीं होता है, यजमान होता है। यजमान, जजमान क्या होता है हेलो करोगी न्यूट्रल में ना ये, अरे उसको थोड़ा और घुमाओ, और घुमाओ। नई गाड़ी की बात ही अलग होती है नहीं, और गाड़ी अगर लो अपनी मेहनत की कमाई से तो बात और कुछ हो जाती है। तेज की फोड़ी तेज की, ये हुई ना बात। बाय, थोड़ी रमा हो जाए उसके बाद चलते हैं फिर ट्रिप पे। So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build